पछकु पछ लघुचाप आसुछि बड़ वर्षा 23 तारिख में उत्तर बंगोपसागर में लघुचाप सृष्टि होगा संभावना 26 तारिख उत्तर पूर्व बंगोपसागर में दाना बांधिब आउ एक लघुचाप 26 तारिख पाग बदलिब और 29 तारिख पर्यंत ओडिशा रे प्रबल वर्षार आशंका थिबा पाणीपाग विभाग पक्षरु सूचना मिली 26 रे द्वितीय लघुचाप सृष्टि होई पारे उत्तर पूर्व बंगोपसागर में दाना बांधिब आउ एक लघुचाप एवं प्रभाव में 26 तारिख बेलू राज्य में पुणी पाग बदलिब और 29 तारिख पर्यंत राज्यर विभिन्न स्थान में प्रबल वर्षार संभावना थिबा पाणीपाग विभाग पक्षरु सूचना दिया जायछि। विशेषकर 27 और 28 तारिख में सबुठारु बेसी वर्षार आशंका रही महानदी अववाहिका भी वर्षा अधिक वर्षा हो पारे। वीडियो लाइक करूँ सांग सहित भिडियो को बहु मात्रा शेयर करूँ और आपड़ जब आम चैनल पर नुआ प्रथम थर पर चैनल को देखुवे ताले ही आम चैनल को सब्सक्राइब कर पाखे बेल आइकन को दबाई और नोटिफिकेशन ऑन कर रखु जहाद्वारा जब भी जेकोसी लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना आपण मैंने आम चैनल माध्यम सर्वप्रथम देखिपारे। तेज चलते डेरी नक वर्तमान खबर उपर नजर पकाइबा।